एक मर्तबा हजरत हलीमा सादिया की बकरी को एक भेड़िया उठा कर ले गया। तो हजरत हलीमा का बेटा रोता हुआ आता है और कहता है, अम्मी जान हमारी बकरी को भेड़िया उठा कर ले गया है। तो इस पर हजरत हलीमा गमगीन हो जाती है। आपके गम को महसूस करके रसूलुल्लाह उस बकरी को लेने के लिए जंगल की तरफ निकल जाते हैं। जंगल के बीचों बीच पहुंचकर आप आवाज लगाते हैं, जंगल के सभी जानवरों हाजिर हो जाओ। तमाम जानवर आपकी खिदमत में हाजिर हो जाते हैं। साथ में वही भेड़िया भी होता है और हलीमा सादिया की बकरी भी उसी के साथ होती है। रसूलुल्लाह ने उस भेड़िए से फरमाया, क्या तुम्हें नहीं मालूम कि ये हलीमा सादिया की बकरी है? भेड़िए ने जवाब दिया, या रसूलुल्लाह हमने ये इसलिए किया कि आप कई दिनों से जंगल नहीं आ रहे थे। हम सभी जानवर आपका दीदार करना चाह रहे थे, इसीलिए हमने इस बकरी को पकड़ लिया। हमें मालूम था कि आप बकरी को लेने जरूर आएंगे और इसी बहाने हम आपका दीदार कर लेंगे। सभी दोस्तों को ईद मिलादुन नबी की बहुत मुबारकबाद। तो कमेंट बॉक्स में या रसूलुल्लाह जरूर लिख दीजिएगा।